हेलो गाइस, मेरा नाम है आदिल और हमारे पास आई है स्विफ्ट 2011 मॉडल जो 15-16 साल पुरानी है। इसका हल्का डेंट लगा हुआ है और स्क्रैचेस है, तो इसे फुल बॉडी पेंट करेंगे। आप बने रहिए मेरे वीडियो पे। अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करना ना भूलें।